चुके हैं आज हम इस जगह पे जहां आज बिहार का सबसे बड़ा एयर शो होने वाला है। हजारों की संख्या में लोग मौजूद हैं और गवाह बनने के लिए इस अनोखे पल का सबसे बड़ा एयर शो का आज अंतिम दिन है। इससे पहले चले 3 दिनों तक रिहर्सल में आपने जितना लुत्फ उठाया है उससे कहीं बढ़ के आज आपको मजा आने वाला है। क्या कुछ खास होगा आपके लिए, क्या क्या नया देखने को मिलेगा, आज दिखेगी हमारे वायुसेना के जवानों की शक्ति। और इस आयोजन का मकसद सिर्फ अपनी सेना की शक्ति को दिखाना नहीं, युवाओं के प्रति एक प्यार, एक जुनून को पैदा करना है। उस मकसद के साथ आयोजित हो रहा है इस शो में हम पहुंच चुके हैं आपके लिए। आपके सामने प्रस्तुत है फ्लाइंग हेलीकॉप्टर डिस्प्ले टीम। हजारों की संख्या में लोग मौजूद है यहाँ इस पल को कैद करने के लिए अपनी निगाहों में। जैसा कि आप सब देख सकते हैं टारमेक की ओर मेरी तरफ निगाह आप लोगों को निरंतर अवगत कराते होंगे। आप लोग सामने की ओर देखिए, सामने जैसा कि आप देख रहे हैं आकाश में बहुत बड़ी संख्या में क्राउड मौजूद है यहाँ। ये पल शायद दरभंगा के इतिहास के लिए भी सुनहरे अक्षरों में लिखा जाएगा और काफी दिनों बाद इस तरीके का कहीं एक आयोजन देखने को मिल रहा है। काफी उत्साह लोगों में देखने को मिल रहा है, लोग बहुत उत्साहित हैं। लोगों का उत्साह देख के आपको लग रहा होगा कि किस तरीके का आयोजन यहाँ पे होने वाला है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आज का आपको पसंद आएगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो इसको लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को, अपने रिश्तेदारों को इस वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिए। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं हमेशा आपके लिए ऐसे ही मजेदार वीडियोस लाते ही रहता हूँ। और अगर आपका कोई सवाल या सुझाव तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइए, मैं कोशिश करूंगा जल्द से जल्द रिप्लाई करने की। तो चलिए मिलते हैं आपसे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।